हम बात करेंगे गिलिंगटस बीजम सिरप के बारे में। हम जानेंगे ये कैसे काम करते हैं। इसका कॉम्पोजिशन टर्बुटालिन, सॉल्वेट एंड ब्रोहेक्सिन और हाइड्रोक्लोराइड सिरप। ये आपको दम फुली में दिया जाता है। जिस किसी भी व्यक्ति को दम फूलता है या सांस लेने में दिक्कत या परेशानी होती है, आप उनको कफ सिरप दे सकते हैं। ये बहुत अच्छी कफ सिरप है, जिसका इसका MRP है आपको 128 रुपया। जिसके सीने में बलगम जैसे हो गई है, जिस सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, दम फूल रहा है, आप उनको दे सकते हैं। इसका साइड इफेक्ट है, हो सकता है पेट में एसिड बन सकता है, गैस बनना, हल्का उल्टी टाइप का मन करेगा। और अपने डॉक्टर से सलाह से ही कोई दवाई लें।